हेलो गाइस, वेलकम टू माय ललित ब्लॉग्स। आप ये जो गाड़ी देख रहे हैं ये हमारी नई गाड़ी आ गई है और ये गाड़ी डिजायर गाड़ी है और ये गाड़ी अब हमारे यहीं चला करेगी ओला उबर दिल्ली एनसीआर में। और ये मेरे मामा ने गाड़ी ख़रीदी है और इस गाड़ी को मेरे मामा चलाया करेंगे जो आप मुझे देख रहे हैं इस गाड़ी के अंदर। और अगर आपको गाइस ये गाड़ी अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं गाड़ी कैसी है, अच्छी है या नहीं है, ज़रूर बताएं। हेलो गाइस, हेलो भाइयों, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे प्यारे भाइयों, मेरे भाई।